हेलो हाय नमस्कार। मैं आज आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ मेरे प्यारे प्यारे बज्जीज। और सिर्फ मेरे पास 5 ही बज्जीज हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ऊपर वाला जो बैठी है वो चीलू है। और ये लोग सब खाने के लिए कैसे तरस रही हैं। मैं ऐसे ही पालक साथ में ली हूँ इनको खिलाने के लिए। तो ये लोग सब, उनका फेवरेट है पालक। इतना ज़्यादा खाते हैं ना, देखो एकदम उछल पिछल हो जा रहे हैं खाने के लिए। अब तो ये लोग मुझे पहचानने भी लगे हैं और सबका नाम भी रखी हूँ। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इन लोगों का नाम बताऊंगी। सब्सक्राइब माय चैनल।